सोचिए, देश हमारा, जमीन हमारी, लेकिन हमें ही कुत्ता डॉग बोलकर होटल में घुसने नहीं दिया गया। जब जमशेदजी टाटा को वॉटसन्स होटल के गेट से बेइज्जत करके निकाला गया, तब उन्होंने एक कसम खाई। उन्होंने कहा, मैं एक ऐसा होटल बनाऊंगा जिसके सामने अंग्रेजों के महल भी झोपड़ी लगेंगे। और ये है द ताजमहल पैलेस, बदले की आग से बना वो अजूबा जो आज पूरे भारत की शान है। अंग्रेज चले गए, लेकिन ये होटल आज भी उनकी हार की गवाही दे रहा है।